और ये है एयर फिल्टर, इसको कभी कभार आप साफ़ करवा लीजिएगा। ये भी चोक हो जाएगा तो मुश्किल, तो स्टार्ट नहीं होगा गाड़ी। सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि गाड़ी क्यों स्टार्ट नहीं होता है। बीच बीच में होता है ना कि थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है तो गाड़ी हम लोग स्टार्ट नहीं कर पाते, तो उसका कुछ रीजंस होता है जो कि बेसिक है। मतलब बेसिक रीजंस जो है वही है मैं बता सकती हूँ आपको, क्योंकि मेरा तो मैनुअल कार है, मेरा तो नया कार नहीं है। तो मैनुअल कार में मैं कौन सी चीज़ चेक करती हूँ तो वही मैं आज आपको बताना चाहती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात जो होता है वो है कि सेल्फ स्टार्ट होता है, मैं दिखाती हूँ आपको। सेल्फ मतलब होता है कि इससे मतलब जस्ट आप ऐसे करोगे तो ये हो गया ना स्टार्ट। तो ऐसा कभी कभार होता है क्या? होता नहीं है। तो क्यों नहीं होता है उसका कुछ रीजंस रहता है। तो बेसिक जो है उसमें ये वाला ये सेल्फ का, तो सेल्फ स्टार्ट क्यों नहीं होता है? सेल्फ इसीलिए स्टार्ट नहीं होता है क्योंकि उसमें या तो जो कार्बन होता है वो शॉर्ट लेंथ का हो जाता है, और अदरवाइज और एक होता है कि आर्मेचर जो है उसमें थोड़ा सा फॉल्ट आ जाता है, तो वो आपको गैरेज में ही काम करवाना पड़ेगा। लेकिन बात यह है कि आप गैरेज में गाड़ी लेके जाओगे तो कुछ भी वो लोग ये वो सब करता रहेगा, लेकिन आपको पता होगा तो आप बता सकते हो कि भैया या आप ये थोड़ा देख लीजिए, चेक कर लीजिए, तो उसमें अगर आपका काम बन जाए तो आपका काम बन जाएगा जल्दी जल्दी। और नेक्स्ट जो होता है कि बैटरी चार्ज नहीं होता है। बैटरी क्यों नहीं चार्ज होता है? अगर आपका बैटरी फुल भी चार्ज हो लेकिन आप साइड में गाड़ी पार्क कर लिए और गाना वाना सुनते रहे और फिर एसी भी चला लिए तो बैटरी आपका ख़त्म हो सकता है। और एक काम होता है कि बैटरी जो मतलब गाड़ी ऐसे जब चलेगी, चलने का टाइम मतलब आप गाड़ी चला रहे हैं उसी टाइम आप एसी चलाए, आप ब्लूटूथ लगा के गाना सुने, उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। क्योंकि क्या होता है कि गाड़ी चलता रहेगा तो अपने आप बैटरी चार्ज होता रहेगा। लेकिन आप साइड में पार्क कर लिए तो और ये सब कर लिए, मतलब एसी वेसी चला लिए, गाना सवाना सुन लिए, तो उसमें आपका बैटरी थोड़ा चला जा सकता है। आप ख्याल नहीं करोगे तो बैटरी पूरा ही ख़त्म हो जाएगा, तो उसके वजह से भी सेल्फ स्टार्ट नहीं होता है। और एक होता है कि डायनामो, जो मतलब गाड़ी चलते हुए अगर चार्ज नहीं हो रहा है बैटरी, क्योंकि डायनामो जो होता है उसके थ्रू ही गाड़ी चार्ज होता है। जब हम गाड़ी चलाते हैं, चलते रहता है तो गाड़ी अपने आप चार्ज होता रहता है बैटरी का। तो ये डायनामो का अगर कुछ प्रॉब्लम रहेगा तो गाड़ी चलते हुए भी चार्ज नहीं होगा, ये एक प्रॉब्लम है। और एक प्रॉब्लम है कि जो की होता है ना, की का भी कुछ प्रॉब्लम होता है। की बहुत दिन से यूज़ करते करते की घिस जाता है, तो की का भी प्रॉब्लम होता है, उसमें भी आपका गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। और एक रीज़न है कि गाड़ी का जो एयर फिल्टर, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया आपको कि वो बीच बीच में हम लोग को साफ करते रहना चाहिए। तो वो ऑयल फिल्टर जो होता है वो अगर चोक्ड हो गया ना तो उसमें भी आपका गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। और अगर पाइपलाइन जो ऑयल पाइप रहता है उसमें अगर लीकेज हुआ तो भी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। तो यही बेसिक है। और एक चीज़ है कि वो विंटर सीजन में गाड़ी थोड़ा ठंडा हो जाने के कारण से, मतलब एकदम फर्स्ट में सुबह अगर आप गाड़ी निकालोगे तो थोड़ा टाइम लग जाता है सेल्फ स्टार्ट लगाने में। लेकिन उसके बाद जब गाड़ी चलती रहेगी, उसके बाद कहीं पर भी आप गाड़ी रोक दीजिए तो उसके बाद वो आराम से स्टार्ट ले लेगी। तो और अभी का तो जो गाड़ी है, नया जो मॉडल्स है, उसमें तो ज़्यादातर हीटिंग स्विच भी रहता है। वो आप हीटिंग स्विच ऑन कर लेंगे तो उसमें भी गाड़ी आपका स्टार्ट आराम से हो जाएगा। तो यही कुछ चीज़ें हैं जो आपको थोड़ा सा मतलब माइंड में रखना है। तो आपका गाड़ी स्टार्ट नहीं होने से अगर आप गैरेज में भी काम करवाए तो जल्दी जल्दी हो जाएगा। देखिए ये है कूलेंट का जगह है, यहाँ पे आपको इसको मतलब फुल होना चाहिए। और ये है ब्रेक ऑयल का, इसको भी फुल होना चाहिए। और ये जो है ये मोबिल का है, इसको आप उठाएंगे तो ये दिख जाएगा। देखिए इसमें जो नीचे दिख रहा है ये अपर लेवल है और लोअर लेवल यहाँ है, मतलब मेरा गाड़ी में अभी मोबिल चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये कॉइन, किसी भी कॉइन से, 1 रुपये का कॉइन से ये खुल जाएगा। तो इसमें भी आपको चेक करना है कि पानी ठीक से है या नहीं, नहीं तो आपको दुकान में जाके या फिर आपके पास अगर डिस्टिल वाटर हो तो वो भी आप डाल सकते हैं इसमें। तो ये
कुछ चीज़ें हैं जो आपको चेक करते रहना चाहिए। तो बैटरी, उसका पानी, और कूलेंट का पानी, और ब्रेक ऑयल का ऑयल, और जो मोबिल है, बस ये चेक करते रहेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। और ये है एयर फिल्टर, इसको कभी कभार आप साफ़ करवा लीजिएगा, ये भी चोक हो जाएगा तो मुश्किल, तो स्टार्ट नहीं होगा गाड़ी। सो फ्रेंड्स, तो गाड़ी को स्मूथ चलाने के लिए, मतलब ताकि हर रोज़ हम चला पाए, कुछ भी दिक्कत ना हो, तो इसलिए हमको गाड़ी का जो कूलेंट होता है उसको चेक करते रहना चाहिए, और जो ब्रेक ऑयल है उसको भी चेक करते रहना चाहिए। गाड़ी का जो टायर का एयर प्रेशर है वो भी आप चेक करते रहिए। तो इसमें क्या होगा कि आपका गाड़ी ठीक ठाक चलेगा, मतलब ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। तो ये एक छोटा सा आज का वीडियो था, तो आई होप कि ये आपको बहुत ही यूज़फुल लगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर दीजिए, और टू गेट माय नेक्स्ट वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। ओके, सेफ ड्राइव, बाय बाय, लॉट्स ऑफ लव।